हाय फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल वी एनालाइज में एक बार फिर से स्वागत है। हमारे चैनल को 8000 से ज्यादा व्यू मिले हैं जाकि सारे वीडियोस के लिए, और 3 वीडियोस हमारे जो है वो 1000 व्यू से ज्यादा आ गए हैं। यही नहीं, हमारे चैनल के सब्सक्राइबर्स 391 सब्सक्राइबर्स हैं, जिसमें सिर्फ 9 सब्सक्राइबर्स बाकी है ताकि हम 400 रीच कर सके। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपने सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया है, तो जरूर कीजिए। उसके बाद हम चलते हैं हमारे प्रोडक्ट की तरफ। तो दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं, आप कोई भी नया फोन खरीदिए, आपको उसके साथ ईयरफोन्स नहीं आता है। ईयरफोन्स का एक्चुअली अपना एक अलग सा मार्केट बन गया है, वो चाहे वायर्ड हो या वायरलेस हो। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पिछले साल से जो भी फोन मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, किस में भी हेडफोन्स जैक नहीं आ रहा है। यानी कि वो चाहते हैं कि आप उनके यूएसबी टाइप वायर्ड हेडफोन्स खरीदे या तो ब्लूटूथ हेडफोन्स खरीदे। आज हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो है ब्लूटूथ वायरलेस। जी हाँ, मैंने नॉइस की तरफ से जो लेटेस्ट वायरलेस हेडसेट्स है, जिसका नाम है नॉइस शॉट्स, वो मैंने खरीदा है। आज हम उसके बारे में ज्यादा जानकारी जानेंगे। तो चलिए हम चलते हैं नॉइस की तरफ। तो चलिए दोस्तों, अब देखते हैं इस डिवाइस के फीचर्स। ये है हमारे लिए ट्रूली वायरलेस, जिसका मतलब है इसमें कोई भी वायर नहीं है। जैसे आपने डिवाइस में देखा, ये सिर्फ 2 पेयर ऑफ ईयरफोन्स है और ये इन ईयर ईयरफोन्स है। ये ऊपर से नहीं कनेक्ट होते, ये कान के अंदर जाते हैं। इसमें आता है ब्लूटूथ 4.1। 4.1 ब्लूटूथ की एक खासियत है कि इसमें डिवाइस का पावर मैनेजमेंट बहुत अच्छा है। यानी कि अगर आप डिवाइस इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, ब्लूटूथ कनेक्टेड है, तो ये पावर ज्यादा सेव करेगा और डिवाइस का कनेक्टिविटी बहुत बेहतर होगा। यानी कि सिंक, आप जो दो डिवाइस सिंक करने वाले हैं, यानी कि आपके ब्लूटूथ ईयरफोन्स और आपके फोन के बीच में जो कनेक्टिविटी है, वो कनेक्टिविटी बहुत बेहतर होगा। यही नहीं, इसके साथ आपको मिलता है वॉइस असिस्टेंट। ये डिवाइस एक्चुअली IPX4 रेटेड है। इसका मतलब ये है कि ये स्वेट प्रूफ डिवाइस है। ये साधारण इंसान के इस्तेमाल के ही है, मगर एक्चुअली नॉइस ने थोड़ा ज्यादा ध्यान दिया है किस पर? जो लोग जिम जाते हैं या जो कसरत करते हैं, जो ज्यादा मेहनत करते हैं, उन लोगों पे थोड़ा ज्यादा ध्यान दिया है, इसलिए थोड़ा स्पोर्टी है। चलिए अब हम चलते हैं इस डिवाइस के पॉजिटिव्स में। क्या ये डिवाइस हमें वो सब कुछ ऑफर करता है जो इसमें बताया गया है? चलिए जानते हैं एक से एक करके। एक बात है जो मुझे इसके खरीदने में मजबूर कर रहा था, वो बात है इसके वायरलेस फंक्शंस। जी हाँ, ये ट्रूली वायरलेस है, इसमें कोई भी वायर्स नहीं है। दोनों पॉर्ट्स अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अलग अलग तरीके से कनेक्टेड है, यानी कि आपके बीच में इसमें कोई कनेक्शन नहीं है। एक और खास बात है इस डिवाइस की, जो मैंने ज्यादातर वायरलेस डिवाइसेस में नहीं देखी है, वो ये बात है कि मैं दोनों अलग अलग जो पॉर्ट्स है वो मैं अलग अलग डिवाइस में कनेक्ट कर सकता हूं। इसका मतलब क्या है? मैं एक पॉड यानी कि राइट साइड के ईयर को मैं अपने ब्लूटूथ एनेबल टीवी में कनेक्ट कर सकता हूं और गाने या पिक्चर देख सकता हूं। उसी समय मेरे जो लेफ्ट साइड के पॉड है उसे मैं अपने फोन में कनेक्ट कर सकता हूं, ताकि मुझे फोन में अगर कोई नोटिफिकेशन मिल रहा है तो मुझे वो भी मिले। ये डेफिनेटली एक खास बात है इस डिवाइस की। अगर हम इसके फिट के बारे में बात करें, यानी कि अगर आप जैसे इसे कान में लगा रहे हैं, तो जहां तक मैंने इस्तेमाल किया है, मुझे ये कान से गिरते हुए कभी महसूस ही नहीं हुआ। या मैं चल रहा हूं या बात कर रहा हूं या मैं कहीं भी ट्रैफिक में हूं, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई इसे कान में लगाते हुए या कान से निकालते हुए। इसका साउंड लाउडनेस और नॉइस कैंसिलेशन बहुत ही बेहतर है। यानी कि मेरा जो कॉन्वर्सेशन था मेरे दूसरे बंदे के साथ जब मैं बात कर रहा था फोन में, उन लोगों को लगा ही नहीं कि मैं ट्रैफिक में हूं। उन्हें कोई भी बाहर का नॉइस नहीं सुन रहा था। और जहां तक गाने सुनने की बात है, ये काफी लाउड है। मैं इसे लाउड इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी OnePlus का बुलेट वायरलेस है। उससे अगर मैं कंपेयर करूं तो इसका साउंड क्वालिटी थोड़ा ज्यादा ही बेहतर है। एक और खास बात जो मैं बोलना चाहूंगा, इसमें इसका बैटरी लाइफ काफी डिसेंट है और इसका चार्जिंग काफी इजी है। जैसे आपने देखा, वो चार्जिंग का जो मैकेनिज्म है वो है चार्जिंग केस। अगर चार्जिंग केस आपके साथ है और अगर जो चार्जिंग केस में चार्ज है, तो आपको पूरे दिन में इसके चार्ज करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। अगर बैटरी डाउन हो गया, कान में निकालिए, केस में डाल दीजिए, उसे एक कोने में रख दीजिए, वो अपने आप चार्ज हो जाएगा। जैसे ही चार्ज हो जाता है, आप उसे लगा के फिर से यूज करना शुरू कर देंगे। तो हमने सारे पॉजिटिव्स देख लिए। क्या इसका मतलब है इस डिवाइस में कोई भी नेगेटिव नहीं है, कोई भी खामियां नहीं है? जी नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। जी हाँ, मुझे भी इस डिवाइस में थोड़ी खामियां मिली हैं। देखते हैं वो क्या है।
पहले तो मैंने बताया था कि इसका बैटरी लाइफ बहुत डिसेंट है, बहुत ज्यादा ही बेहतर नहीं है। इसका कारण ये है क्योंकि अगर मैंने दोनों पॉड कनेक्टेड है मेरे डिवाइस को और मैं गाना सुन रहा हूँ या फोन बात कर रहा हूँ या एक्सटेंडली यूज कर रहा हूँ, तो इसका बैटरी लाइफ जरा जल्दी खत्म होते जा रहा है। मगर अगर आपके पास आपका चार्जिंग केस है और अगर वो चार्ज है तो आप तुरंत उसे कनेक्ट करके आपके डिवाइस को चार्ज कर सकते हैं। मगर अगर मैंने एक डिवाइस या एक पॉड को खाली कनेक्ट किया तो साधारण जो मुझे बैटरी लाइफ मिलता है उसे थोड़ा ज्यादा ही बैटरी चल रहा था। एक और बात है जो मुझे खटक रही है वो है कम से कम 10 में से 4 बार एक्चुअली डिवाइस सिंक नहीं होता है। ये कब होता है, क्यों होता है, अब तक मैं जान नहीं पाया। मगर हाँ, ये जरूर होता है कि कभी कभी डिवाइस सिंक होने से नहीं होता है, मतलब सिंक ही नहीं हो रहा है मेरे डिवाइस के साथ। एक और बात है, अगर आप बेस लवर हैं, अगर आप बेस के गाने ज्यादा चुनना चाहते हैं और आपके पास इक्वलाइजर सेट है आपके फोन में, तो ये सबसे बेहतरीन चॉइस नहीं है आपके लिए। जी हाँ, इसमें बेस अच्छा है, ठीक है, जो साधारण गाना सुनते हैं, जो आम लोग गाना सुनते हैं उन लोग के लिए काफी ठीक है। मगर आप स्पेसिफिकली बेस लवर्स हैं तो ये डिवाइस आपके लिए नहीं है। एक और बात जो मुझे इसके बारे में अच्छा नहीं लगा या मुझे लगा थोड़ा बेहतर हो सकता था वो है ईयरपॉड्स। अगर गलती से आपने एक कान या एक ईयरपॉड को गलती से खो दिया और अगर ये अंधेरे के समय अगर आपने खोया तो आपको मिलने के चांसेस बहुत ज्यादा है, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दोनों पॉड में एक छोटा सा एलईडी लाइट जैसा है जो जलते रहता है अगर आपका डिवाइस ऑन है और कनेक्टेड है। सिर्फ उसी के जरिए आप आपके दूसरे पॉड को ढूंढ सकते हैं। इसमें कोई साउंड मैकेनिज्म नहीं है या कोई अलर्ट मैकेनिज्म नहीं है जो आपको बता सके कि आपका दूसरा पॉड कहां है। यहां पे अगर नॉइस थोड़ा काम कर सकता था तो थोड़ा बेहतर होता था। तो दोस्तों, इस साल का ये नॉइस शॉट्स मेरा दूसरा हेडफोन्स है, यानी कि वायरलेस हेडफोन्स। मेरा पहला वाला है OnePlus का बुलेट वायरलेस, जो वर्जन 1 था वो मैंने खरीदा था। अगर आप देखेंगे मैं दोनों इस्तेमाल कर चुका। अगर मुझसे पूछेंगे कि कौन सा बेहतर है तो मैं डेफिनेटली कहूंगा नॉइस शॉट्स ही बेटर है, क्योंकि इस दाम के लिए जो ये नॉइस हेडसेट जो मुझे साउंड की क्वालिटी देता है, जो वॉइस क्लैरिटी मुझे देता है, वो शायद मुझे OnePlus में ना मिल रहा हो। और एक बात यह है कि इसमें जो गाने सुनता हूं मैं, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि गाना कहीं फट रहा है या आवाज कहीं और दूसरी दिशा में जा रहा है। मुझे सारे आवाज एकदम क्रिस्टल क्लियर सुन रहे हैं। अगर आप मुझसे पूछेंगे मेरी राय तो मैं कहूंगा इस प्राइस के लिए, इस दाम के लिए ये वायरलेस ट्रूली वायरलेस है। आप जरूर जाइए और खरीदिए। आपके लिए मैं Amazon का लिंक डायरेक्टली मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। तुरंत जाइए, परचेज कीजिए, खरीद के देखिए। आपका भी यही राय होगा जो मेरा है नॉइस शॉट्स के बारे में। चलिए, हम आपको फिर एक वीडियो में मिलते हैं। तो दोस्तों, किस बात की देरी है, मैं अपने नॉइस हेडसेट्स में गाने मजे से सुन रहा हूं। आप भी खरीदिए और सुनिए। तब तक के लिए मैं आपको अगले वीडियो में मिलता हूं। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय। भूलना मत लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और प्लीज बेल आइकन को हिट करना मत भूलिए। चलिए, एक और नई वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।